गुड मॉर्निंग गाइज। आज हम आए हैं खिलौनों की ये दुकान है। यहाँ पर टॉय हैं और यहाँ पर देखिए कितनी बड़ी दुकान है। यहाँ से हम बहुत सारे खिलौने खरीदने वाले हैं। ये देखिए इनकी ये दुकान है। तो सुनाइए क्या हाल है। तो बहुत सारे खिलौने लेकर आए, नए नए खिलौने आए हैं। अच्छा, तो आज तो हम बहुत शॉपिंग करने वाले हैं तुम्हारी दुकान से। और ये हम देखिए बास्केट ले आए हैं और इसी में हम सब रखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो है डंपर, ये कितने का है ये दिखाओ। ये 2 रुपए का है। 2 रुपए का है, देखें। वाह, वेरी नाइस। ये तो बहुत अच्छा है, 2 रुपए का। ये हम खरीद रहे हैं, ठीक है। तो ये हमने इसमें रख लिया, इसमें रख लिया। और तो हमें और दिखाइए क्या नया आइटम आया है। देखें कैसा है खरगोश। और ये कितने रुपए का है। 1 रुपए का है ये। 1 रुपए का। वाह, वेरी नाइस। ये तो बहुत अच्छा है। इसमें तो बल्ब लगा हुआ है। हाँ, बल्ब जलता है इसमें। तो ये 1 रुपए का। हम तो दुकान पर जाते हैं मेला में, तो ये कम से कम हमें 50 रुपए का मिलता है। तो इतना सस्ता कैसे आप देते हैं। हम फैक्ट्री में खुद ही बनाते हैं। अच्छा, खुद ही बनाते हो, इसीलिए बहुत अच्छा बनाया। तो इसको भी हम रख लेते हैं। और ये क्या है, ये तो वाह, जेसीबी बहुत अच्छी है। ये जेसीबी चलती है, मिट्टी भी खोद देती है, असली की तरह है। अच्छा, जेसीबी है, दिखाना। ओह वाह, ये तो अरे अरे अरे, ये तो काम चल रही है। रिमोट है इसका। रिमोट है। ओह, जमीन रख के चला के दिखाओ वहीं पे। यहीं चलाओ, यहीं रखो रखो, चलो यहीं रखो। ओह वाह, बहुत अच्छी चल रही है। ये तो हर तरफ चलती है। हर तरफ चलती है, जिधर भी घुमाओ। बैठ जाओ यहाँ पर, बैठ के चलाओ ऐसे ही। तो ये काफ़ी अच्छी है। तो ये कितने की है बताओ। ये 10 रुपए की है। 10 रुपए की। और भी है कोई इससे सस्ती है। ये तो काफ़ी महंगी है। एक ये है। ये है, ये 5 रुपए की है। दिखाना, ये दिखाना 5 रुपए वाली। ये रिमोट है, रिमोट वाली है। रिमोट है इसमें। अच्छा, तो ये तो काफ़ी चलती है, चलाना। इसका रिमोट दूसरा होगा। चली चली, चल तो रही है। ये 5 रुपए की है। ये 5 रुपए की है। तो चलो ये भी हम ले लेंगे, ठीक है। ठीक है। इसका ये रिमोट है, ये हमें दे दो। और ये वाली। ये 10 रुपए की बहुत महंगी है, ये नहीं खरीद पाएंगे, इतने पैसे नहीं है हमारे पास। और कुछ दिखाओ, ये दिखाओ, ये हॉर्स दिखाओ। कौन सा वाला। वो हॉर्स सामने है। ये कितने का है देखें। ये 2 रुपए का है। 2 रुपए का है। ये चलता भी है, ऐसे ही बना दिया है। चलता है ये। चला के दिखाओ कैसे चलेगा। अच्छा, इसका स्विच है। ओ, ये तो आवाज निकाल रहा है। वाह, ये तो दौड़ने की आवाज भी निकाल रहा है। इसकी आंखें जल रही है। बहुत अच्छा है। इसको बंद करो ना जरा। और घुड़सवार का भी मुंह इधर उधर घूम रहा है। हाँ। काफी बढ़िया। 2 रुपए का है। हाँ। चलो, ये तो मजा आ गया हमें, बच्चे खुश हो जाएंगे देखकर। चलो और दिखाओ कुछ। ये घर है। ये घर दिखाओ, नया है। हाँ, नया भी। अगले तो ये घर तो कितने का है ये। 3 रुपए का है। 3 रुपए का है। वाह, बहुत अच्छा है। और दिखाओ कोई आइटम नया। एक ये है, ये फौजी। देखें। ये चलता है। अरे ये तो बहुत अच्छा है। ये कितने का है। ये 1 रुपए का है। ये चलता है। चलता है। ओ, ये तो ये बहुत। गोली भी चलाता है। गोली भी चलाता है। अरे ये तो गोली भी चला रहा है यार, चल भी रहा है। अरे अरे अरे, इसने तो शेर को मार दिया। ओ, शेर को मार दिया। वाह, ये तो काफ़ी अच्छा है। चलो इसको भी हम लेंगे। और दिखाओ कोई। ये डंपर दिखाओ, डंपर, ये वाला, ये नीला वाला, यही। ये कितने का है। ये 2 रुपए का है।
2 रुपए का ये खुलता है ऐसे? खुलता है ये। खुलता, खोल के दिखाओ। अरे वाह, बहुत अच्छा है। बंद करो इसको। तो ये भी हम लेंगे, इसको इधर रख लेते हैं। चलो, तो हमने बहुत सारा सामान ले लिया। अगली बार में आएंगे तो तुम्हारा सब सामान खरीदेंगे, सही है? ठीक है। और गैया वैया तो बहुत बढ़िया बढ़िया तुम्हारे पास है। हम्म, एक गाय ये है, कितनी बढ़िया है। और ये और ये रोबोट दिखाना, रोबोट कौन सा है? ये रोबोट है। 2 रोबोट है तुम्हारे पास? हमारे पास एक 2 वो है, रोबोट हैं। एक ये है। ये कितने का है? ये 2 रुपए का है। ये चलता है? चलता है। अरे वाह, अरे ये तो नाच रहा है। नाच सकता है ये। अरे वाह, चलो ये भी लाओ, बंद कर दो। तो एक रोबोट ये ले लिया। तो गाइस देखिए, हमने कितनी सारी शॉपिंग कर ली है और हमारी जो बास्केट है वो भर गई है। इससे ज़्यादा हम नहीं शॉपिंग करेंगे। और यहाँ पर बहुत सारे सामान हैं। चलो मिलेंगे फिर, बाय।